अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को खुश आमदीद मेरे यूट्यूब चैनल पे डेयरी नॉलेज इन्फो पे। मैं उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज इस प्रोडक्ट के बारे में हम बात कर रहे हैं सलाइन लैक्सटी पाउडर। इसका इस्तेमाल जानवरों की तमाम पुरानी खांसी, फेफड़ों की सोजश, हवा की नालियों की सोजश, ज़ुकाम, दमा में बहार और बलगमी खांसी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और ये अमूमन छोटे बड़े तमाम जानवरों के लिए इस्तेमाल किया जाता है डेयरी जानवरों में। गाय भैंस में जो इसकी डोज़ बनती है 80 से 100 ग्राम सुबह शाम रोज़ाना की। और जो जवान कटरे बछड़े हैं इसमें इसकी जो डोज़ बनती है 30 से 50 ग्राम सुबह शाम। और बेर बकरियों में भी इसी तरह ही इसका जो इस्तेमाल है 15 से 25 ग्राम सुबह शाम गुड़, शीरा या गुड़ में मिला के इस्तेमाल किया जा सकता है। या आप किसी भी कंपनी की सलाइन लैक्सटी के नाम से ले सकते हैं किसी वेटनरी स्टोर से। और नहायत शानदार इसके रिज़ल्ट हैं। इसी तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए काइंडली मेरा जो ये चैनल है इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत शुक्रिया।